country for students to gain knowledge in various aspects of life. Today, Training and Placement Cell Officer Institute is organized this webinar to boost confidence of students by improving their skill development and by improving their personality through the session which handed by the Dudat sir. So here we are here to welcome Mr. Dudat sir, one of the leading personality having a vast experience in different fields. So I would like to request Professor Nikunj Ashiani sir that kindly give the introduction of our speaker and kindly please start the session. Thank you very much, ma'am. Mr. Dudat sir is the head of the business in various separate organizations and the firms, having vast experience in training and placement sectors of various fields. So I would like to request sir to kindly introduce themselves and to our audience so that they can get the idea about legendary person like you, sir. Sir, over to you. Yes, sir. Thank you, SN Patel College management, trustees and principal and TNP. Just thanks for giving me this opportunity to interact with the fresh graduates who are supposed to clear their graduation in recent time, by probably by June or May 2021. I'm basically, I'm a mechanical engineer. I'm having a industrial experience of up to 8 years and total education and training and placement experience of 22 years for the various vocational type training program. Normally, I work with the Skill India program for last at most 8 to 9 years, and I was part of the employment office as well for providing the career guidance to the various candidate. And since 2014, I am a Skill India partner, skill development partner for the Surat district. So this is basics of about me. Now today my topic is the what are the opportunity available in private sector bank and private bank career and NBFC's career. So I think today the seminar for the civil engineering student. Okay. So here I want to say something about the engineer, that you guys are doing well during your 4 years career program, but now it's a real time to come out into the market, because you are supposed to move in the real industry. So there are various chances that you can build up your career in the your civil engineering field. This is well and good field, but there is some initial period you need to work hard on core level work. Then and then you can progress in your field dramatically. Otherwise, there is an issue of placement as well, because in civil engineering nowadays the placement is very low. So thinking of other opportunity available for the engineers, and that is comes under this banking and finance sector. So in morning session, that everything is discussed about the PSU, public sector or government banks, how to get government bank job. And now I'm informing you about the private sector bank job. So normally this private sector banks also come under the RBI, so the job role, salaries, benefit, perks, incentive, everything is almost like a government bank. But the recruitment process for the private bank is totally different. So what are the basic requirement of the private sector bank that I'm going to share with you guys. First of all, private sector bank doesn't take any written test, except IDFC taking the test after selection of the interview, and Axis take the test before the interview. These two banks are there. These banks are taking the assessment or written test. So you people need not worry about the test. In private sector bank, only three requirement is there. If you wish to take a private sector bank, you need to have these three characteristics. First requirement is you need to have an excellent communication skill, and that too
you need to have at least minimum 3 language capability, that too your mother tongue Gujarati or maybe Hindi, your national language Hindi, and that too the business language English. You are very confident, very fluent, but very good at written speak, writing and speaking and listening skill. Because this private sector being a bank need a candidate those who have excellent communication skill in English as well, because they nowadays everything in corporate banking is every document, every communication is going through this communication skill again, that is to English also. So you need to concentrate on communication skill first. And as a Gujarati person, we know, all know that we have a huge drawback in this field. We are very, very lack in this field of communication skill in English. So first you guys concentrate on your communication skill, and this is a peak time you are supposed to come out of the college within 2 to 3 months. So concentrate on your communication skill. If you communicate at a good speed in your English, then and then you will, there is a chance that you will get selected in a private bank. Second thing for private bank. For private bank, the second requirement is they demand that you should have a domain knowledge of that industry. So as an engineer, there may be some issue because you are not come from the commerce background, so you don't know anything about the banking, finance, accounting, all that. But banks demand that domain knowledge. So if you wish to take this career as your dream career, or you willing to join the private sector bank, you have to start to gain this domain knowledge industry, domain industry knowledge on banking. What is banking? Bank mein practical work kya ho raha hai? कैसे होता है उसका नॉलेज आपको अभी से लेना जरूरी है. फिर उसके लिए आपको किताबें भी मार्केट में मिलती है, आप ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में जाके ट्रेन भी हो सकते हो, बहुत सारी चीज अवेलेबल है जिसके थ्रू अपना डोमेन आप स्ट्रॉन्ग कर सकते हो. और तीसरा पोर्शन आता है आपका पर्सनालिटी एंड एटीट्यूड. प्राइवेट सेक्टर बैंक उस पर बहुत काम करती है, क्योंकि प्राइवेट सेक्टर बैंक ऐसे लोगों को ही या ऐसे स्टाफ ही हायर करना चाहती है जो एटीट्यूड वाइज क्लियर हो, जिसका पर्सनालिटी अच्छा हो. अभी पर्सनालिटी में क्या होता है, पर्सनालिटी में तो बहुत सारे फैक्टर्स आते हैं, लेकिन सबसे बड़ा फैक्टर्स होता है कि आपका एक स्ट्रेस मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए, इंटरपर्सनल स्किल अच्छा होना चाहिए, टीम मैनेजमेंट अच्छा होना चाहिए, कस्टमर सर्विसेज या कस्टमर एक्विजिशन, कस्टमर रिलेशनशिप आपकी अच्छी होनी चाहिए. और आगे आप चाहो तो आप इमोशनली थोड़े स्मार्ट होने चाहिए, इमोशनल इंटेलिजेंस जो बोलते हैं. तो पर्सनालिटी इज अ वेरी वाइड फील्ड, बट आपका एक ऐसा पर्सनालिटी होना चाहिए कि आप कस्टमर को अट्रैक्ट करें और कस्टमर को कन्विंस करें, कस्टमर की ग्रीवेंसीज है तो उसका सॉल्यूशन करें, उसको सर्विसेज दें. सो दीज आर दी बेसिक और सिंपल रिक्वायरमेंट है बैंक की, और कुछ रिक्वायरमेंट है नहीं ज्यादा. और कोई रिटर्न टेस्ट आपको पास ज्यादातर करनी नहीं, अगर एक दो बैंक ले भी रही है तो वो डोमेन रिलेटेड ही इंटरनेट नॉलेज होगा. तो आपको अगर आपने डोमेन का ट्रेनिंग ले लिया है या डोमेन का आपने स्टडी किया है तो फिर आपको टेस्ट के लिए कोई मुश्किल आ नहीं सकती. सो अभी क्वेश्चन ये आ जाता है कि गवर्नमेंट बैंक में जाए या प्राइवेट बैंक में जाए, क्योंकि दोनों साइड, अगर आप पेरोल पे जॉब पे है तो दोनों साइड अपॉर्चुनिटी सेम है. अभी मॉर्निंग सेशन में बात हुआ था कि गवर्नमेंट बैंक में आपको जाना है तो कुछ उसकी प्रोसीजर है, जैसे कि आईबीपीएस है, साल में 2 बार आईबीपीएस अरेंज होती है. तो अगर आपको गवर्नमेंट बैंक के लिए अप्लाई करना है तो पहले तो आपको आईबीपीएस का प्रिपरेशन करना पड़ेगा, ठीक है. वो एग्जाम जब भी आती है साल में, नॉर्मली फरवरी और अगस्त में आती है, तो उस एग्जाम को आपको फॉर्म भर के उसमें बैठना है. अगर आपका क्लियर हो जाता है तो आपका सेकेंड राउंड मतलब मेन के लिए वो लोग इन्वाइट करते हैं. अगर मेंस क्लियर हो जाता है तो फिर आपको इंटरव्यू के लिए इनवाइट करते हैं, और इंटरव्यू अगर क्लियर होता है तो आपका जॉब होता है. सो गवर्नमेंट जॉब लेने के लिए आपको पेशेंट रखना पड़ता है, 2-3 साल या 1.5 साल 1 साल प्रिपरेशन पूर्ण करो, उसके पीछे लगे रहो, तब जाके आपका अगर नसीब ने भी साथ दिया, आपका लग आपके साथ में, तो जाके आपका बैंक जॉब हो सकता है. गवर्नमेंट उसके सामने प्राइवेट बैंक है. प्राइवेट बैंक में रिक्रूटमेंट का क्या है कि वो कभी पब्लिक के लिए ऐड नहीं करते, ठीक है, नहीं कभी सोशल मीडिया पे करते हैं. वो बैंक जितना भी ऐड पब्लिकली या सोशल मीडिया में कॉलेज कैंपस में जाके करते हैं, वो सिंपली प्योर सेल्स के लिए करते हैं, जिसको वो सेल्स के लिए फ्रेश चाहिए जो फील्ड वर्क करना चाहते हैं. दूसरा रिक्रूटमेंट उसका रिटेल ब्रांच बैंकिंग के लिए होता है, कि जिस
पर्सन या जिस स्टाफ को सिलेक्ट करेगा उसको ब्रांच में बैठ के काम करवाना है, तो ऐसे सिलेक्शन वो असेसमेंट पार्टनर के थ्रू ही करते हैं। ऐसा इसलिए कि असेसमेंट पार्टनर जो होता है वो कैंडिडेट का टेस्ट ले लेता है, कैंडिडेट का इंटरव्यू कर लेता है, उसमें जो भी लाइफ से जो भी खामियां हैं, जो भी अच्छाई या बुराई जो भी है उसके लिए वो सजेशन करता है। उसके बाद वो कैंडिडेट 2 महीने का टाइम होता है तो उसमें वो प्रिपेयर हो जाता है। ठीक है, तो अगर वो प्रिपेयर हो गया है तो फिर असेसमेंट पार्टनर उसका इंटरव्यू करवा देता है, अरेंज करवाता है। तो बैंक को एक रेडीमेड मटेरियल मिल जाता है, जो उसकी एक्सपेक्टेशन थी, जो रिक्वायरमेंट थी, उस हिसाब से उसको रेडीमेड एक स्टाफ मिल जाता है। तो ज्यादातर जो मैक्सिमम 90% रिक्रूटमेंट बैंक में जो रिटेल ब्रांच बैंकिंग में हो रही है वो असेसमेंट पार्टनर के थ्रू ही हो रही है। तो आप लोगों को अगर प्राइवेट बैंक में जाना है तो बहुत मेहनत करने का जरूरत नहीं है, कम्युनिकेशन अपना स्ट्रॉन्ग कर लो, डोमेन ट्रेनिंग अगर खुद का कर सकते हो तो करो, या कहीं असेसमेंट एजेंसी के साथ मिलकर ट्रेनिंग कर लो। और असेसमेंट एजेंसी या असेसमेंट पार्टनर होंगे बैंकों के तो वो आपके लिए इंटरव्यू भी ला के रखते हैं। तो सिलेक्शन प्रोसीजर बैंक में क्या होता है, आपका फाइनल इंटरव्यू बैंक में होता है, अगर आप सिलेक्ट हो गए तो डायरेक्ट आपको ऑफर लेटर दिया जाता है। जबकि अगर आपने वहां पर इंटरव्यू किया, सपोज 2-3 महीना मेहनत किया, आपका इंजीनियरिंग खत्म हुआ, आपने असेसमेंट पार्टनर के थ्रू इंटरव्यू दिया, आपका इंटरव्यू क्लियर हो गया, तो सीधा 1 या 2 दिन में तो ऑफर लेटर भी रिलीज कर देती है आपके नाम पर। तो आपको लंबा टाइम तक वेट करना नहीं पड़ता। और उन लोग का रिक्रूटमेंट प्रोसीजर इतना फास्ट है कि 2-3 दिन में ऑफर लेटर दे देते हैं, 8 से 10 दिन में वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवा देते हैं, और विद इन मंथ तो आपका ज्वाइनिंग भी हो जाता है। तो ये सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि ये लोग फास्ट वर्क में बिलीव करते हैं, उसको कोई गवर्नमेंट इम्प्लीकेशन लगता नहीं है कि इस प्रोसीजर को फॉलो करो, इसको फॉलो करो। ठीक है, उसका अपना एक स्टैंडर्ड है, उस स्टैंडर्ड को फॉलो करके ही वो रिक्रूटमेंट करते हैं। तो प्राइवेट बैंक में जॉब लेना थोड़ा इजी होता है कंपेयर टू गवर्नमेंट बैंक। अभी बात ये आती है कि प्राइवेट और गवर्नमेंट बैंक में फर्क क्या है। देखो, प्राइवेट बैंक में है कि अगर आपका पेरोल वाला जॉब है तो आपको कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि पेरोल जॉब के अंदर आपका अगर पेरोल आपको लेती है बैंक और बैंक आपको ऑफर लेटर देती है तो आप आरबीआई के अंडर में बैंकर बनते हो। ठीक है, तो आपको जो गवर्नमेंट बैंक में जो बेनिफिट मिलता है वो सभी बेनिफिट आपको प्राइवेट बैंक में भी मिलने शुरू हो जाएंगे। क्या क्या बेनिफिट होते हैं बैंक जॉब के? बहुत सारे बेनिफिट है। नाउडेज पहले क्या था, कोरोना के पहले 70% ग्रेजुएट लोगों को बैंक जॉब करनी थी। कोरोना आया, 1 साल खत्म हुआ, अभी ये सिनेरियो बना है कि 85% ग्रेजुएट को बैंक जॉब करनी है। क्यों ऐसा हो गया? क्योंकि बैंक जॉब इतना सेफ है, सिक्योर है, रिलायबल है, रिस्पेक्टफुल है। दूसरा, बैंक जॉब में और क्या बेनिफिट्स है? तो बैंक जॉब में अगर आपका पेरोल जॉब है तो आपका पहले दिन से पीएफ कटना स्टार्ट हो जाता है, तो एक सेविंग स्टार्ट हो जाती है, ऑलमोस्ट 2500 का सेविंग पर मंथ होता है उसमें। ठीक है, 4 साल आपका बैंकिंग इंडस्ट्री में कोई भी बैंक में आपने काम किया तो आप ग्रेजुएटी के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, जो 4.5% ऑफ बेसिक सैलरी होता है, तो एक दूसरा सेविंग भी स्टार्ट हो जाता है। नॉर्मली हमारा 15,000 सैलरी होगा या 20,000 या 25,000 स्टार्टिंग सैलरी होगा, लेकिन अगर हम कहीं पर प्राइवेटली काम करें तो हम खुद का सेविंग नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमारा खर्चा ही इतने होते हैं। लेकिन अगर बैंक पहले से काट के ही आपको सैलरी दे रही है तो हमें फोर्सफुली सेविंग करने की आदत पड़ जाती है, तो एक अच्छी साइन है कि आपका फ्यूचर सिक्योर हो रहा है वहां पे। पीएफ मिल रहा है, ग्रेजुएटी मिल रही है, साथ में जबकि आपकी सैलरी बढ़ती रहती है 20,000, 15,000, 20,000, 25,000, तो आप एक इनकम टैक्स के स्लैब में जाते हैं, तो इनकम टैक्स के स्लैब में जब जाते हैं तो हमें टैक्स बचाने के लिए भी सेविंग करनी पड़ती है। एज अ बैंकर आपको फाइनेंस का पूरा नॉलेज है तो आप वो टैक्स सेविंग का भी शुरू कर लेते हैं फोर्सफुली, नहीं क्योंकि टैक्स बचाना, अगर नहीं बचाया टैक्स तो टैक्स गवर्नमेंट लेके जाएगी। तो बैंकर थोड़े स्मार्ट बन जाते हैं, क्या करते हैं, कुछ ना कुछ इन्वेस्टमेंट करते रहते हैं जिसमें टैक्स का बेनिफिट मिल रहा हो, तो आपका एक तीसरा सेविंग भी स्टार्ट हो जाता है। और क्या बेनिफिट है बैंक में? आप आगे जाओ तो छुट्टियां, हॉलीडे, बैंक में जी भर के हॉलीडे मिलती है, एवरी सेकेंड फोर्थ छुट्टी, संडे छुट्टी, हर एक गवर्नमेंट हॉलीडे की छुट्टी होती है, 40 दिन नहीं तो लीव दी जाती है आपको पूरे साल के लिए, आप अपना पर्सनल यूज के लिए खर्च कर सकते हो। और आगे जाओ, अगर फीमेल कैंडिडेट है तो उसको मैटरनिटी लीव भी मिलती है 6 से 8 महीने की। तो जो गवर्नमेंट जॉब कर रहे हो वो बेनिफिट आपको प्राइवेट बैंक भी दे रही है,
और आगे जाओ बैंक आपके लिए मेडिक्लेम भी निकाल लेती है। मेडिक्लेम करीबन 2.5 लाख से 4.5 लाख का मेडिक्लेम आपके नाम का होता है, जिसमें आप खुद प्लस आपके अंडर में आपके 3 डिपेंडेंट मतलब मम्मी पापा भाई और बहन को इंक्लूड कर सकते हो, तो घर से और मेडिक्लेम लेने की आपको जरूरत नहीं रहती है। तो ये मेडिक्लेम का बड़ा बेनिफिट जो 15 से 20 हजार का साल का एक सेविंग स्टार्ट हो जाता है। आपके लिए इंश्योरेंस पॉलिसी भी करती है बहन, मैं आपके लिए एक लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी भी निकालती है जिसका वैल्यू 35 लाख के 40 या 45 लाख तक का होता है। तो इनकेस अगर आपको साथ जॉब के साइन टाइम में कुछ भी होता है तो वो पूरा क्लेम का पैसा आपकी फैमिली को मिलता है। तो मेडिक्लेम मिल गया आपको, लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी भी मिल गया। बैंक में और आपको बेनिफिट देना है तो वो लोन्स के रूप में देती है, क्योंकि आज के दिन में हर एक कोई लोन्स लेना करता है। थोड़ा पढ़ाई जॉब करोगे 2-3-4 खुद का घर लेना ट्राई करोगे या लेना है बड़ा घर लेना है तो फिर हम हाउसिंग लोन लेते हैं। नॉर्मल कस्टमर के लिए हाउसिंग लोन चार्ज होता है बैंक का 7 से 10% एनुअली, जबकि एज अ बैंकर आप हाउसिंग लोन का डिमांड करते हैं तो आपके लिए चार्ज जो होता है 2.5 से 3% होता है। इतना कम रेट में किसी को लोन नहीं मिलता मार्केट में। जब आप पर्सनल लोन अगर लेनी है, शादी करनी है, घर में ऐसा कुछ खर्च आ गया आपको पर्सनल लोन लेना है, तो आज के दिन में पर्सनल लोन लेना मतलब बैंक पूरा आपका रस निकाल लेती है। पर्सनल लोन तभी मिलती है जब आपका 3 साल का रिटर्न अच्छा है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपका इनकम एक शो शॉट है, वाइट का इनकम बता रहे हो या आपके पास उसका रिकॉर्ड है, आपका 1 साल का बैंकिंग क्लियर है जिसमें कोई चेक बाउंस वाला कोई हिस्ट्री नहीं है, आपका सिविल रिकॉर्ड अच्छा है, इतना सारा चेक करने के बाद बैंक आपका पर्सनल लोन को अप्रूव कर सकती है। कितना अमाउंट करना है वो आपकी सैलरी या रिकॉर्ड पर डिपेंड होता है। फिर भी वो इंटरेस्ट रेट कितना चार्ज करती है रेगुलर कस्टमर को 12 से 18% 1 साल के लिए। जबकि एज अ बैंकर आपको पर्सनल लोन चाहिए तो आपका पूरा फाइनेंस रिकॉर्ड का तो बैंक के पास है, क्योंकि सैलरी तो वही दे रही है, पूरा वाइट का सैलरी है तो कोई टेंशन नहीं है, पूरा सिविल रिकॉर्ड सब उसके पास है रिकॉर्ड में। अगर आप बैंक में पर्सनल लोन डिमांड करते तो बैंक आपको 4% मैक्सिमम इंटरेस्ट रेट साल का 4% इंटरेस्ट रेट में पर्सनल लोन देती है। आपके और आप आगे जाओ, आपको अगर फोर व्हील लेनी है, कार लोन लेनी है, तो कार लोन लेने के लिए नॉर्मल कस्टमर को 70% फाइनेंस मिलता है कार वैल्यू का, ठीक है, और 9 से 14% इंटरेस्ट लगता है। एज अ बैंकर आपको कार लेनी है तो आपको बैंक 100% फाइनेंस तक भी दे देती है और इंटरेस्ट रेट 4% ही लगाती है। तो ये सब मॉनेटरी बेनिफिट और कोई इंडस्ट्री नहीं दे रही है। हाँ, अगर आप प्योर गवर्नमेंट में है तो गवर्नमेंट के जो भी बेनिफिट है आपको मिल सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट जो मार्केट में आती भी कितनी है और उसके लिए ढेर सारे लोग अप्लाई कर देते हैं। एक एग्जाम्पल लो, SBI PO 5,000 का रिक्वायरमेंट आया तो स्टेटिस्टिक ये बोलता है कि 5,000 PO रिक्वायरमेंट के पीछे 50 लाख लोग अप्लाई करते थे, 50 लाख लोग अप्लाई करते ऑल ओवर इंडिया से। पैटर्न क्या होता है, 50 लाख में से 10% को मेन प्रीलिम में से पास करना देते, IBPS का पास करवाना है तो 5 लाख हो गए, 5 लाख का मेन टेस्ट होगा उसमें से 10% पास करना है तो 50,000 हो गए, 50,000 को इंटरव्यू में लेना है, 50,000 में से 10% को पास करना है तो 5,000 हो गए। तो कहां 50 लाख में से 5,000 को उसने रिक्रूट करना है, तो बहुत कंपटीशन है, उसके लिए वेट एंड वॉच करना पड़ता है, बहुत मेहनत भी करना पड़ता है और आप में उसका आपका नसीब भी साथ में होना, तब जाके गवर्नमेंट जॉब मिलती है। जबकि प्राइवेट बैंक में ऐसा नहीं है, प्राइवेट बैंक में 2-3 चीज की रिक्वायरमेंट है। अगर आप वेरी वेल ग्रूम है, वेरी वेल पर्सनालिटी आपका अच्छा है, कम्युनिकेशन अच्छा है, पर डोमेन का अगर आप थोड़ा नॉलेज ले ले तो प्राइवेट बैंक आपके लिए बहुत ईजी है। और एक ऐसी जॉब करियर है, अगर आप पेरोल पे है तो अगले 60 साल तक, मतलब आपकी ये 60 साल होगी तब तक काम कर सकते हो, उसमें कोई ऐसा नहीं है कि आपको 1-1.5 साल में वो निकाल देंगे, ठीक है। प्राइवेट सेक्टर बैंक में पेरोल का यही मतलब होता है, अगर आप ऑन रोल नहीं है, ऑफ रोल है या थर्ड पार्टी कॉन्ट्रैक्ट पे है तो फिर आपको कोई बेनिफिट मिलेगा नहीं, आपको सिर्फ सैलरी मिलेगा। सो प्राइवेट सेक्टर बैंक में उन्हीं लोग जा सकते हैं जो खुद एक ब्रांड है, ठीक है ना। मेरा तो ये मानना है कि कोई भी फील्ड में आप इंजीनियर फ्रेश हो रहे हो, आप अपना सिविल इंजीनियरिंग फील्ड में भी अपना काम करवाना है या करियर बनाना है या कोई और फील्ड में बनाना है, तो पहले है ना उस फील्ड का ब्रांड बनने का ट्राई करो।
क्योंकि अगर आप ब्रांड बन रहे हो किसी भी फील्ड का, तो आपके पास उतना इतना सारा नॉलेज आता है, इतना आपका एटीट्यूड उस टाइप का हो जाता है कि वहां उस इंडस्ट्री में आगे जाने के बाद आपकी ब्रांड नहीं बचेगी। तो करियर बनाना ही कॉर्पोरेट इंडस्ट्री है, कॉर्पोरेट इंडस्ट्री में करियर बनाना है ना, तो अपने आप को उस लेवल का ट्रेनिंग देना पड़ेगा, उस एटमॉस्फेयर में जाने के लिए मेंटली प्रिपेयर्ड होना पड़ेगा, उस एटमॉस्फेयर में अपने को सक्सेस होने के लिए उस लेवल का कम्युनिकेशन स्किल डेवलप करना पड़ेगा। आपकी कॉलेज में भी बहुत सारा अच्छा स्टडी करवाते ही होंगे, उसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन वो फिर हम पे आ जाता है पर्सनल पे, ठीक है ना, कि हमने ड्यूरिंग इंजीनियरिंग अपना डेवलपमेंट के लिए क्या किया, ठीक है ना। कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो कम्युनिकेशन वाइज एक्सेलेंट होते हैं, और कुछ बच्चे अभी भी अपनी मदर टंग गुजराती में ही बातें करना पसंद करते हैं। नो डाउट अपनी मदर टंग गुजराती है, उसमें कोई इश्यू नहीं है, लेकिन अगर कॉर्पोरेट इंडस्ट्री में बड़ी कंपनी में जाना है जिसका 5-5 लाख का तो स्टाफ होता है, 5-5 हज़ार ब्रांचेस होती है, ऐसी इंडस्ट्री में अपने को जॉब करना है तो अपने आप को एक लेवल पे लाना पड़ेगा। तो जब तक वो लेवल पे नहीं लाओगे तब तक जॉब मिलना मुश्किल है। प्राइवेट सेक्टर बैंक में जॉब्स कितनी होती है? प्राइवेट सेक्टर बैंक में बहुत सारी जॉब होती है, लेकिन एक साल में आप एवरेज गिनो तो 25,000 से 50,000 तक का जॉब रिक्वायरमेंट होता है, विद इन गुजरात की बात कर रहा हूँ, ठीक है। सो और उसके सामने 25,000 से 50,000 रिक्वायरमेंट के सामने हर साल 12.5 से 15 लाख ग्रेजुएट बाहर आते हैं गुजरात से। तो आपके पास कुछ ऐसा स्किल होना चाहिए कि आप वो 25,000 से 50,000 का जो क्लब है उसमें आपका नाम आ जाए। अगर आपके पास कुछ ऐसा करेक्टरिस्टिक है, कुछ ऐसा क्वालिटी है, तो आपका जॉब होना तय है। और बैंक में एक बार जॉब होया तो कोई बंदा नॉर्मली छोड़ता नहीं है, क्योंकि वो 60 साल का करियर लेके जाती है। तो कभी भी अपना जॉब का प्लानिंग करो। देखो इंजीनियर के लिए समय खराब है, हम नहीं खराब है ना, तो अगर समय खराब है तो समय के साथ लड़ना सीख लो, है ना। मार्केट का रिक्वायरमेंट क्या है उसी पे ऊपर काम करो ना, अपने आप को कभी वो क्या बोलते डिमोटिवेट मत करो, है ना, कि मैं कुछ काम का नहीं हूँ, मुझे तो कुछ नहीं आता है। क्योंकि क्लासरूम में नॉर्मली होता है कि सपोज सिविल इंजीनियरिंग का एक क्लास फाइनल ईयर की या थर्ड ईयर का क्लास चल रही है, कुछ बच्चे उसमें कॉन्वेंट स्टूडेंट है या कुछ इंग्लिश मीडियम से या CBSE ICSE बोर्ड आए, दे आर फ्लुएंट इन इंग्लिश। पर कुछ बच्चे ऐसे है जो गुजराती मीडियम से आए इंजीनियरिंग में, बोथ आर स्मार्ट, बोथ दोनों को नॉलेज तो है, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, ड्यू टू हमारी वो कैपेबिलिटी नहीं है इंग्लिश की, इसकी वजह से हम अपने आप को इंफीरियर साबित करते हैं। हमें लगता है कि हमारे पास वो नॉलेज नहीं है, हमारे पास वो स्किल नहीं है, और इसी वजह से हम अपने आप को प्रेजेंट नहीं कर पाते। और सबसे बड़ा इश्यू तो वही हो रहा है, गुजराती मीडियम स्टूडेंट के साथ यही प्रॉब्लम हो रही है। 4 साल इंजीनियरिंग करने के बावजूद भी हम अपना लेवल वो ला नहीं पाया है कम्युनिकेशन का। तो यू फ्यूचर इंजीनियर, मुझे यही मेरी रिक्वेस्ट है कि अभी भी 3-4 महीने हैं, अपनी कम्युनिकेशन स्किल पे बहुत अच्छा वर्क करो। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन यही आ जाता है कि कम्युनिकेशन स्किल को डेवलप कैसे करें। इंग्लिश एक ऐसी लैंग्वेज है, मेरा मानना है इंग्लिश तो नॉर्मली सिस्टमेटिक लैंग्वेज है ना, सो इंग्लिश का मेरा कहना है कि इंग्लिश बोलना है तो कैसे बोलेंगे। तो पहले मैंने कम्युनिकेशन स्किल के सेशन पे लिए थे, तो इंग्लिश मेरा जो थिंकिंग है कि इंग्लिश इज अ प्रैक्टिकल लैंग्वेज है ना। अगर आपको इंग्लिश बोलनी है तो फिर आपको वो प्रैक्टिकल मोड में आना पड़ेगा। उसके लिए मैं कम एक एग्जांपल देता हूँ, स्विमिंग। स्विमिंग अगर मुझे सीखनी है तो हम क्या करते हैं, किताबें पढ़ने से स्विमिंग नहीं आती ना, किनारे पे बैठेंगे तब भी स्विमिंग नहीं आती। स्विमिंग अगर मुझे सीखनी है तो पानी में कूदना पड़ेगा, फिर जब पानी में कूदेंगे पहली बार तो पानी भी पी जाएंगे, थोड़ा वो डूबेंगे भी, कोई खींच के बाहर भी निकालेगा। लेकिन 2-3 बार अगर आपके साथ ऐसा हुआ ना, तो फिर आप हाथ पे हिलाना सीख जाते कि भैया बचना है ना तो यही करना पड़ेगा, और वो आपका आंटी में फिर स्विमिंग भी आ जाती है। सिंपली यही है इंग्लिश में। इंग्लिश अगर आपको बोलना है तो क्या करना है, कितनी भी किताबें पढ़ लो इंग्लिश नहीं आएगी, कितना भी किसी को सुन लो इंग्लिश नहीं आएगी, और कितना भी ग्रामर या वोकैबुलरी डेवलप करो इंग्लिश नहीं आती। इंग्लिश को बोलने के लिए इंग्लिश बोलना ही पड़ेगा। वो कम्युनिकेशन लेवल तभी आएगा जब आप मुंह खोलना शुरू करोगे इंग्लिश में, तभी जाके प्रॉब्लम फेस करोगे ना, कि प्रॉब्लम कहाँ हो रही है।
आपके लिए अपना या आपको किसी ट्रेनर या मेंटोर या अपने प्रोफेसर के साथ थोड़ा टाइम बिता, उसको बोलो सर मैं थोड़ा कम्युनिकेशन डेवलप करने की ट्राई कर रहा हूँ, मैं थोड़ा आपसे इंग्लिश में बात करूंगा, मेरे जहां जहां पे गलती हो रही है प्लीज मुझे करेक्ट करना। अगर ऐसे मोड में आप ट्रेनिंग लेना शुरू करेंगे, इम्प्लीमेंटेशन शुरू करेंगे, तब जाके इंग्लिश आपका डेवलप होना शुरू करेगा। और ये 15-16 साल का स्टडी आपने किया, 1 to 12, 12 साल, फिर आपने 4 साल का इंजीनियरिंग, तो 16 साल में इंग्लिश इतना तो दिमाग में गया ही है कि इफ यू विश यू कैन स्पीक, बट हम बोलते नहीं है, हमें डर लगता है ना कि भाई अगर इंग्लिश बोलेंगे कुछ गलत बोलेंगे तो प्रॉब्लम हो जाएगा, लोग हंसेंगे, कोई खींचेगा आपकी, है ना। तो उससे हमें घबराना नहीं है, हमें इंग्लिश अगर बोलनी है तो हमें शॉर्ट सेंटेंसेस स्टार्ट करनी है, हमारे घर में, हमारे कलीग के साथ, हमारे जो भी हमारे साथ स्टूडेंट होते हैं, प्रोफेसर के साथ, या कहीं पे डे टू डे लाइफ में आप जहां पे भी बात करते हो, ट्राई टू स्पीक इन इंग्लिश विद अ शॉर्ट सेंटेंस। उससे क्या है, आपका कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा। कॉन्फिडेंस बिल्डअप जब तक नहीं होगा, आप लंबा सेंटेंस बोलने का ट्राई कर ही नहीं सकते। तो मेरा सजेशन यही है कि पहले तो है ना, अपने आप को एक काबिल बना दो, और सबसे पहला उसमें आता है कम्युनिकेशन स्किल। हम कोई भी कॉलेज को, कोई भी पेरेंट्स को या कोई भी गवर्नमेंट को ब्लेम नहीं करेंगे हमारे करियर के लिए, हम खुद जिम्मेदार हैं, ठीक है। अगर हमें कुछ पाना है ना, तो पहले हमें वो स्किल लाना है। जब तक वो स्किल आप नहीं लाओगे ना, तब तक आपका कुछ भला होने वाला नहीं है, और ठोकरें खाना ना की है आगे के लिए। तो कम्युनिकेशन स्किल को जितना अच्छा कर सकते हो शुरू कर लो अभी से। सेकेंड आता है पर्सनालिटी। मेरे वेबिनार में मुझे ये भी बोला गया है कि पर्सनालिटी के बारे में बोले कुछ। देखो पर्सनालिटी क्या होता है, पर्सनालिटी इज नॉट अ लुक, ठीक है, आप कैसे दिखते हो। हाँ मायने करता है, आपका इंप्रेशन उसके ऊपर डिपेंड करता है, देखो, लेकिन लुक में अपना क्या कंट्रीब्यूशन है, वो तो भगवान की देन है, मम्मी पापा का एक कंट्रीब्यूशन है उसमें, हमारा कुछ नहीं है उसमें। सो लुक को हम पर्सनालिटी में मैं तो काउंट नहीं कर रहा हूँ। पर्सनालिटी और क्या है, पर्सनालिटी इज द इनसाइड, है ना, और जो लुक है वो एक्सटर्नल है। अगर तो पर्सनालिटी मुझे डेवलप करनी है, तो मेरी इनसाइड क्वालिटी में कुछ ऐसी डेवलप करूं कि लोगों के बीच मेरा एक रेपुटेशन बने, मुझे रिस्पेक्ट मिले, या फिर मैं अपने करियर में आगे बढ़ पाऊं उसी क्वालिटी के बीच में। सो पर्सनालिटी में तो बहुत कुछ होता है, इसमें ये कम्युनिकेशन स्किल भी आ जाती है, इंटरपर्सनल स्किल भी आ जाती है, टीम मैनेजमेंट भी आ जाती है। लेकिन ये सब करने से पहले अगर आपको पर्सनालिटी क्या है वो जज करना है, तो आपको खुद को अपना स्वॉट एनालिसिस करना है, स्ट्रेंथ वीकनेस अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट्स। अगर वो एनालिसिस आप खुद अपना करते हो, तो फिर आपको पता चल जाएगा कि मेरी स्ट्रेंथ क्या है, मेरी वीकनेसेस क्या है, मेरे पास कौन कौन सा अपॉर्चुनिटी है, मुझे किससे से डर के रहना है, किससे दूर रहना है। तो स्वॉट एनालिसिस है ना, वो रियलिस्टिक बेस पे करना है, किसी को दिखाने के लिए मत करो अपना। किसी भी एक्सपर्ट फैकल्टी आपके पास, मैनेजमेंट के भी फैकल्टी होते हैं, दे हैव अ नॉलेज ऑफ स्वॉट एनालिसिस, आप अपना स्वॉट एनालिसिस उसके पास करवा सकते हो। उससे है ना क्या, अभी से पता चल जाएगा आपका, क्योंकि कोई भी आपकी स्ट्रेंथ हो सकती है ना, उस स्ट्रेंथ के बेस पे आप आगे जा सकते हैं, अपना करियर बना सकते हैं, ये स्ट्रेंथ का फायदा है। वीकनेसेस है दूसरा वो पार्ट है स्पॉट एनालिसिस, वीकनेसेस। अगर आपको अपनी वीकनेसेस पता होती है ना, तो वही वीकनेसेस को आप स्ट्रेंथ में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे मेरी वीकनेस है कम्युनिकेशंस की, लेकिन आपके पास 2-3 महीना है, आपने उस पर बहुत वर्क किया किसी मेंटोर किसी गाइड के अंडर में, तो आपका जो वीकनेस कम्युनिकेशन था 3 साल में वो आपकी स्ट्रेंथ में आ सकता है 3 महीने में, ठीक है ना। तो वीकनेसेस अगर आपको पता चल गई है, तो यू कैन वर्क ऑन दैट। वीकनेसेस बहुत सारे, आई एम नॉट गुड एट कंप्यूटर operating a computer, I am not good at attending the new customer, I am not good at handling the customer. So, बहुत सारी weaknesses होती है, लेकिन उसी weaknesses पे ऊपर अगर आपने थोड़ा बहुत काम कर लिया ना, तो कल के दिन वो आपकी strength भी बन सकती है। Life में बहुत सारी opportunity आती है, लेकिन हमें judge करना ही नहीं था whether it is good for me or not, है ना। तो opportunity में फंस जाते हैं। चांस देखो, आपकी नजर इतनी जालिम होनी चाहिए ना कि कहीं पे भी आपको कुछ ना कुछ तो चांस दिखना चाहिए। मैं एक एज अ सिविल इंजीनियर में बिल्डिंग देख गया, तो बिल्डिंग का एडमिशन देख के मुझे दिमाग में बत्ती तो जलनी चाहिए कि यहाँ यहीं पे कुछ मेरी अपॉर्चुनिटी है, मैं कुछ कर सकता हूँ उसके बारे में। तो अपॉर्चुनिटी आपको पहचाननी पड़ेगी, वो किसी को बोल के नहीं आती कि मैं तेरे लिए अपॉर्चुनिटी,
लास्ट आता है थ्रेट्स, लाइफ में कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो आपके लिए खतरा हो सकता है ना। खतरा में क्या हो सकता है, बैड कंपनी, शायद कुछ ऐसे लोगों की संगत आप कर रहे हो, शायद आपके लिए खतरा हो सकता है आगे जाके। फाइनेंशियल रिस्क है ना, आपका कैपेबिलिटी नहीं है, आप कहीं से बाहर बोरो कर करके बिजनेस कर रहे हो या अपना कुछ कर रहे हो, तो वो रिस्क है आपके लिए, थ्रेट्स हो सकता है। तो थ्रेट्स क्या है, अपॉर्चुनिटी क्या है, वो आपको जानना पड़ेगा और वो एनालिसिस से ही आता है। शॉर्ट एनालिसिस करो ना तो आपको पर्सनालिटी में पता चल जाता है यार मेरी यहाँ पे इश्यू है, मुझे यहाँ पे प्रॉब्लम है, मुझे इस पे वर्क करना है, और कोई प्रॉपर गाइड के साथ बैठ के उसके ऊपर डिस्कशन करो, दे सजेस्ट यू द बेटर कोर्स ऑफ एक्शन के कैसे क्या करना है। तो पर्सनालिटी डेफिनेटली इंप्रूव हो सकती है, और पर्सनालिटी कोई भगवान की देन नहीं है, ये समझ लेना। पर्सनालिटी हम खुद अपनी बनाते हैं, अगर वो पर्सनालिटी आपकी बन जाती है ना तो सही में मजा आ जाता है करियर में। आजकल यंगस्टर का सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है, यंगस्टर के लिए कोई करियर पाथ आगे मुझे दिख नहीं रहा ना। ज्यादातर हम 10th 12th तक जाते हैं, फिर ग्रेजुएशन पूरा कर लेते हैं, और ग्रेजुएशन खत्म होने तक हमारे पास कोई एक श्योर करियर पाथ नहीं है कि मुझे यही करना है, और ग्रेजुएशन तक हमें पता नहीं कि ये करना है, इसलिए क्या करते, उसके लिए कोई तैयारी नहीं करते, कोई प्रिपरेशन नहीं करते। जब ग्रेजुएशन खत्म हो जाता है तब जाके हम देखते हैं कि अभी मुझे कहाँ जाना है, और फिर होता क्या है, फ्रेंड इस साइड गया तो हम उस साइड भागते हैं, फ्रेंड गवर्नमेंट जॉब के लिए गया तो हम गवर्नमेंट में जाते हैं, फ्रेंड ने कोई कंस्ट्रक्शन लाइन का किसी के साथ काम शुरू किया तो हम उस साइड भागना शुरू करते हैं। हमारी कोई एक श्योरिटी नहीं, हमारा कोई खुद का ही वजूद ही नहीं है वहां पे कि हमें क्या करना है, और ऐसे केस में होता क्या है, हम उधर उधर ठोकरे खाते रहते हैं। समय ऐसा आ जाता है कि कभी कभी हमें रॉन्ग डिसीजन भी ले जाता है। आपने कहीं ट्राई किया गवर्नमेंट जॉब का, 1-1.5 साल प्रिपरेशन किया, पकड़ के नहीं बैठे आपने, थोड़ा बहुत प्रिपरेशन किया, एग्जाम किया, फेल हो गए तो फिर छोड़ा, चलो ये अपने काम का नहीं, छोड़ के फिर दूसरे कंस्ट्रक्शन साइट पे गए। अभी कंस्ट्रक्शन साइट पे सर्विस इंजीनियर, आप कंस्ट्रक्शन इंजीनियर साइट सुपरवाइजर की पोस्ट पे काम करते हो, बहुत हेडेक वाला काम है, धूप में खड़े रहना पड़ता है, उस लेबर लोग के साथ काम करना है। तो अगर आपका मेंटली स्ट्रॉन्ग नहीं है, आपने अगर उसको एक्सेप्ट नहीं किया है ना, वो बिजनेस को अगर आपने ऑन नहीं किया है, या वो जॉब सिविल इंजीनियरिंग की जॉब ऑन नहीं किया है ना, तो 6-8 साल में आप फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे कि यार इतना दुख में मैं काला हो गया, ये हो गया, मेरे से नहीं हो रहा है, आई कैन नॉट मैनेज दैट लेबर क्लास पीपल, तो वहीं पे ब्ला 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 सब होने लगेगा, वो जॉब भी आपको सरदर्द करवाने लगेगी, वहीं से छूटे निकले वापस, अभी और क्या है, पापा बोले मैं पैसा नहीं दे सकता, तुझे बिजनेस करना है तो अपना देख, तो फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग नहीं है तो बिजनेस भी नहीं कर सकते, तो करेंगे क्या। फिर ऐसा डिसीजन आ लेते हैं ना कि बस सर्वाइवल हो जाए भैया, 10-15 हजार की जॉब मिल जाए छोटी मोटी, डेटा एंट्री ऑपरेटर, कंप्यूटर का ये वर्क, मार्केटिंग का काम, सेल्स का काम, तो मेरी लाइफ कटती रहेगी। तो जब आप करियर के लिए पैशनेट नहीं होता ना, तो सिर्फ आप लाइफ काटने का सोचते हो, लाइफ बनाने का नहीं सोचते। और सही में अगर आप करियर प्लानिंग करते हो ना, तो उसके लिए थोड़ी इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है, फिर वो फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट हो, टाइम इन्वेस्टमेंट हो, कुछ भी हो, अगर वो इन्वेस्टमेंट आपने पहले 6 महीने में अपने आप में कर दिया ना, तो वो इन्वेस्टमेंट आपको अगले 50-60 साल का करियर देगा, और एक श्योर वाला करियर देगा, जिसमें आपको बार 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 मुड़ मुड़ के आज पास में नहीं देखना, आपका एक करियर पास श्योर है, आप उसके ऊपर आपको वर्क करना है। सो दुनिया तो बहुत बड़ी है, देखो काम करना चाहो तो बहुत सारे वर्क है, और नहीं करने वाले के लिए कोई वर्क नहीं है मार्केट में, तरह से सम इश्यूज है। कुछ स्किल गैप तो है हमारे एजुकेशन सिस्टम में, लेकिन हम दुनिया को क्यों ब्लेम करेंगे, गवर्नमेंट को क्यों ब्लेम करेंगे भैया, है ना, और पेरेंट्स को भी नहीं कर सकते। अगर मेरी करियर है तो उसके लिए मैं ही जिम्मेदार हूँ, देखिए मुझे अगर कोई फील्ड में करियर बनानी है तो मेरा थिंकिंग ग्रेजुएशन से पहले हो जाना चाहिए, और मेरा प्रिपरेशन उसी मोड पे चलने चाहिए लास्ट 6 मंथ। अगर वो लास्ट 6 मंथ आपने दिल लगा के काम किया, उसी करियर के बारे में सोचा है, उसी के बारे में प्रिपरेशन किया है, तो जैसे ही आपकी ग्रेजुएशन खत्म होगी आपके हाथ में जॉब आ जाएगा। और जॉब में तो बहुत सारी जॉब होती है, लेकिन बैंकिंग सेक्टर फेवरेट है, क्योंकि बैंकिंग सेक्टर ये कोरोना टाइम में भी सबको पता चला यार सब धंधे बंद थे, लेकिन बैंक एक ऐसा करियर था कि जो घर बैठे वर्क फ्रॉम होम भी था, या फिर बैंक में भी जाना था, कोई रिस्क नहीं था, पूरा सैलरी था,
बैंक जॉब जो है ना आज के दिन में एक एसेंशियल सर्विसेज के रूप में आ गई है, तो लोगों को रिस्पेक्ट भी मिलता है, रेप्यूटेशन भी मिलता है, तो ये सब जो बेनिफिट दे रहा है, प्लस जॉब का जो श्योरिटी है, लॉन्ग टर्म जो करियर है 60 साल के लिए, उसके बेस में मैं फाइनेंस एंड बैंकिंग सेक्टर जो है उसको मैं टॉप प्रायोरिटी मिलेगा। और बच्चों को अगर पॉसिबल है थोड़ा बहुत बैंकिंग लाइन में इंटरेस्ट है तो दे डेफिनेटली गो फॉर दिस लाइन एज वेल। और बहुत कुछ तो मैं बोलने के लिए, क्योंकि ऑनलाइन मुझे ज्यादातर वेबिनार में मजा नहीं आता, जब तक मैं इंटरेक्शन नहीं करूँ आप लोगों के साथ तब तक मैं पहुंच ही नहीं पाता कौन है था। तो मेरी एक लिमिटेशन गिनो या मेरे लिए थ्रेट गिनो तो वही है कि मुझे ज्यादातर पसंद बच्चों से कम्युनिकेट करने में मजा आता है। अगर मैं आपको पर्सनली सामने बैठ बैठ के अगर मैं सेमिनार करता हूँ तो मुझे बहुत मजा आता है, लेकिन फिर भी अभी ये पेंडेमिक टाइम में हमें वो चांस नहीं मिल रहा है, तो हम अभी वेबिनार थ्रू ही आप लोगों को अटेंड कर रहे हैं। होप सो कि हम फ्यूचर में कभी पर्सनली भी मिलेंगे, आप लोगों की कॉलेज में आएंगे। लेकिन बेटा आप लोग जो भी है ना, बहुत बड़े लोग हो, बहुत अच्छे लोग हो, बहुत स्मार्ट हो, बहुत पढ़े लिखे लोग हो, लेकिन करियर के लिए जब तक सीरियस नहीं बनोगे ना तब तक करियर आपके हाथ में नहीं आएगी। और कॉम्पिटिशन तो जी भर के है मार्केट में, ठीक है, लेकिन उसी कॉम्पिटिशन में अपने आप को संवारना, अपने लिए वो करियर का पाथ चूज करना और अपना वो करियर उसी फील्ड में बनाना आपके लोगों के आगे। बैंकिंग करियर में तो बहुत सारी बैंक्स काम कर रही है, HDFC है, कोटक है, यस बैंक है, एक्सिस बैंक है, इंडसइंड है, फिर आगे जाओ ICICI बैंक है, फिर स्मॉल फाइनेंस बैंक भी बहुत सारी आ गई है, फिनो है, उत्कर्ष है, चना है, बंधन है, IDFC है, फाइनेंस कंपनी में IIFL है, मुथूट है, L&T फाइनेंस, रिलायंस फाइनेंस। सो गवर्नमेंट भी आपने देखा होगा ना कि प्राइवेट बैंकों को अभी गवर्नमेंट बैंकों को प्राइवेट करने का सोच रही है, और हाँ नजदीकी भविष्य में ओनली चार, 3 से 4 ग्रुप रहने वाले हैं गवर्नमेंट बैंक में, बाकी सभी बैंक को इधर मर्ज कर देंगे या जो वर्क नहीं कर रही है गवर्नमेंट के हिसाब से उसको प्राइवेट में डाल देंगे। तो प्राइवेट बैंक फील्ड में बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आने वाली है अगले फाइनेंशियल ईयर से। प्रोबेबल 12 या 14 बैंक लॉन्च हो रही है नई गवर्नमेंट में। 2019 अक्टूबर में सबको लाइसेंस दे के रखे, लेकिन जस्ट बिकॉज ऑफ द कोरोना आ गया मार्च 2020 में, इसलिए उस बैंक ने अपना वर्क मतलब ब्रांच लॉन्च नहीं किया, वर्क स्टार्ट नहीं किया। तो प्रोबेबल ये अप्रैल से उन लोगों का प्लान है कि अप्रैल 21 से वो लोग अपना ऑपरेशन स्टार्ट करेंगे। तो जितना प्राइवेट बैंक बढ़ेगी उतना स्टाफ रिक्वायरमेंट आएगा और उतना आप लोगों के लिए प्लेसमेंट का एक अपॉर्चुनिटी जनरेट होगा। प्राइवेट बैंक में ऐसे कैंडिडेट को ही जाना होता है जिसमें काम करने का एक मन बनाया है, क्योंकि हार्ड वर्क बहुत रहेगा प्राइवेट बैंकों में, आपको मेंटली स्ट्रोंग भी रहेगा, ऊपर से प्रेशर भी इतना आता है, लेकिन आपको वहां से हटना नहीं है ना। लाइफ में ये चीज याद रख लेना, मुश्किलें है ना कहीं से भी आ सकती है ना, प्रॉब्लम तो आएंगे हमें पता नहीं है वो कब आने वाला है, लेकिन आप मेंटली इतने स्ट्रांग हो अगर प्रॉब्लम आपके सामने आ गया ना, यू नीड नॉट टू टेक अ बैक, पीछे कभी नहीं जाना है। अगर लाइफ में प्रॉब्लम आ गया है ना, कुछ चीजें प्रॉब्लम आती है उस टाइम हमारे पास उसका सॉल्यूशन नहीं है तो वहीं पे खड़े रहो, बैक स्टेप मत लो। अगर बैक स्टेप लेने का ट्राई किया ना तो वो प्रॉब्लम आप पे हावी हो जाएगा, वो आपको रास्ता छुड़ा के रहेगा। सो लाइफ में कभी भी कोई मुश्किल आए, प्रॉब्लम आए आपके पास, उस टाइम अगर उसका सॉल्यूशन नहीं है खड़े रह जाओ, समय उसको दोगे तो उसके अपने आप उसका सॉल्यूशन अपने हाथ में आ जाएगा। और यही है लाइफ जीने का तरीका। मुझे यंगस्टर लोग बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन यंगस्टर लोग का जो लाइफ स्टाइल है ना, मुझे बहुत उससे प्रॉब्लम हो रहा है ना। आजकल बच्चे क्या करते हैं, जिंदगी को जी नहीं रहे, काटने का ट्राई कर रहे, कहीं ना कहीं कहीं के इन्फ्लुएंस में आके, कहीं ना कहीं रॉन्ग करियर सिलेक्शन करके। तो ऐसा मत करो, किसी अच्छे लोगों से, किसी अच्छे प्रोफेसर ट्रेनरों से, आपके प्लेसमेंट कोऑर्डिनेटर है, कोई और मेंटर मार्केट में, आजकल यूट्यूब भी बहुत है कि करियर बेस्ट करियर चॉइस आपके क्या हो सकता है, और कौन सा ऐसा इंडस्ट्री है जो आपको लॉन्ग टर्म करियर दे सकता है। तो उसके बारे में थोड़ा स्टडी बनाओ, अपना स्पॉट एनालिसिस करो और उसके बेस पे अपना करियर का प्लानिंग करो। और करियर प्लानिंग कभी ऐसे इमीडिएट नहीं होता है, कोई इसी भी फील्ड में करियर बनानी है तो आपको वेट एंड वॉच करना पड़ता है,
उसको आपको टाइम देना पड़ता है, 3 से 6 महीने का प्रिपरेशन करो, क्योंकि ये गवर्नमेंट जॉब का नहीं है, इसलिए यहाँ पे कंपटीशन कम तो नहीं है लेकिन सिलेक्टेड लोगों की कंपटीशन है, आपको उसी में थ्रू आना है। अगर ऐसा कुछ कर सकते हो तो प्राइवेट सेक्टर बैंक आपको वेलकम करती है, और जो अप्रिसिएशन प्राइवेट सेक्टर बैंक देती है शायद वो कोई और इंडस्ट्री नहीं देती है। प्राइवेट सेक्टर बैंक काम करने वालों की तारीफ करती है, उसको अप्रिशिएट करती है, उसको ही वो आगे प्रमोट करती है। जितना वर्क आप इनिशियली अपने पहले फेज में दोगे, जितना आप अपना टैलेंट बताओगे, उतना ही आपका प्रमोशन, आपका अप्रिसिएशन, आपका इनकम उतना स्पीड से होगा। और कुछ मैं ज्यादा तो नहीं बोल रहा हूँ, अभी मुझे 10-15 मिनट है, आप लोग कुछ भी अगर क्वेश्चन रिलेटेड टू है तो मुझे पूछ सकते हैं। थैंक यू निकुल सर। थैंक यू सर। इफ एनीवन हैव एनी क्वेश्चन यू कैन आस्क टू देम। एनीवन, किसी को कुछ क्वेश्चन है, कोई सवाल है तो पूछ ही ले जो, कोई ना कहीं क्वेरी छे के। ओके, हाँ, आई थिंक सर कोई ना क्वेरीज कहीं छे नहीं, आई थिंक नो वन हैव क्वेरी। नो वरी, थैंक यू। यस सर, आई रिसीव्ड टू मैसेजेस फ्रॉम स्टूडेंट। अभिषेक सर, यस, कैन यू हियर मी सर? यस, yeah, I received 2 to 3 questions from student. That sir, we are very energetic to learn new things, but whenever we are trying to speak in English, so we can't grip on that. So how can we improve? उसको पानी में फेंको। ना वो जब तक वो एहसास नहीं करेगा ना तब तक बोली, मैं वही बोला ना कि बेटा इंग्लिश कभी ऐसे नहीं आएगी, और इंग्लिश बोलने जाओगे ना तो लोग आजू बाजू वाले टांग खींचेंगे, ये श्योर है ना, उससे हमें दूर जाना है। और इंग्लिश कैसे प्रैक्टिस करनी है, हमें शॉर्ट सेंटेंसेस स्टार्ट करना है। अभी 16 साल इतना इंग्लिश दिमाग में डाल दिया है ना कि आप चाहो ना तो बोल ही सकते हो, लेकिन हमें दुनिया का डर लग रहा है कि वो क्या सोचेगा, है ना, सामने वाले प्रोफेसर, हमारी मैडम क्या सोचेगी, या मेरे घर वाले, या मेरा बॉयफ्रेंड, या मेरी गर्लफ्रेंड क्या सोचेगी, यही दिमाग में चलता है ना। ये दिमाग अपना प्रॉब्लम करता है खुद, हम अपने सामने वाले की इमेज पहले से बना लेते हैं कि वो क्या सोचेगा, वो ऐसा सोचेगा, उसने बोला क्या आपको। मैं वो ही बच्चों को बोलता, आपने इंग्लिश बोला, बोले बिना ही वो सोच लेते हैं कि मैं बोलूंगा तो वो ऐसा बोलेगी, ऐसा सोचेगी, वो आपका परसेप्शन है भैया, उन लोगों ने नहीं बोला आपको कि आप इंग्लिश बोलो मैं खींचूंगी, मैं ऐसा सोचती हूँ, कभी ऐसा नहीं बोलते। और सही, अगर आपके अच्छे फ्रेंड है ना तो आपको मोटिवेट करेंगे, प्रोफेसर भी यही बोलते, बेटा वेरी गुड, यू टू कैन कंटिन्यू, अच्छा बोल रहे हो, आप कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो। तो हमें डरना नहीं है ऐसे लोगों से, है ना। और आप शॉर्ट सेंटेंस से स्टार्ट करो, शॉर्ट सेंटेंस से बोलना शुरू करोगे तो लॉन्ग सेंटेंस में डेफिनेटली जाओगे, और आपका कॉन्फिडेंस डेफिनेटली वहां पे इम्प्रूव होगा। Yes, Dudat sir, you are perfectly right, sir. As well as you also motivated that, no doubt that Gujarati or Hindi may be our mother tongue, our national language. But right now there is a trend that we have to use English, and because of that trend we have to learn. So that is a very true, sir. And yes, in our lecture so many times we ask our students that whatever English language knowledge you have to try to speak. We are not going to punish. You have to learn in class that how to speak, how to express yourself. So, sir, this is very true that students have to, you know, just do practice with their friends, with their family members, or they can improve their English. Yes, sir. Now, another question is there. That, sir, if I am in engineering background and if I am opting banking sector as my career, so is it right for engineering students? Or should we think for any engineering government job? Question अच्छा है। देखो, engineering field से है तो hope so कि आप engineering field में कोई government job के लिए try करो, but कितना requirement आता है government में for engineering post? There is limited of requirement. और हर साल आप engineer का ही comparison करो, करीबन 36 लाख engineer particular division से बाहर आते हैं, है ना, करीबन 1 करोड़ इंजीनियर बन जाते हर साल इंडिया से। तो इतने सारे इंजीनियर बन रहे हैं तो सबको ही ट्राई वही कर रहा है कि पहले गवर्नमेंट में कोई इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में भी जाए, बट देयर आर लेस वैकेंसी,
अगर एक इंजीनियर को गवर्नमेंट पोस्ट पे लगता है तो 60 साल अगला 40 साल वो काम करता है ना, तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट इंडिया में इतना नहीं हो रहा कि हर साल नए नए इंजीनियरों की जरूरत पड़े, तो वहां पे लिमिटेड रिक्वायरमेंट होती है। सेकेंड, आप अपने फील्ड में कोई प्राइवेटली आप काम करना चाहो तो बहुत अच्छा कर सकते हो। इंजीनियरिंग फील्ड में खुद इंजीनियर हूँ, इंजीनियर की वैल्यू है, लेकिन हुआ क्या है, इन्फ्लेशन हो गया, फुगावा हो गया ना? जितना इंजीनियर बनने चाहिए उससे हम करीबन 50 गुना ज्यादा बना रहे थे, तो वो है क्वालिटी हमारा डाउन हो गया है। और इसीलिए कम हमारे, आपके क्लास में भी कुछ इंजीनियर ऐसे हैं जो बहुत अच्छा करियर अपने फील्ड में बनाते हैं, लेकिन हम सारे बाकी फील्ड हमारा जो भी होता है, बाकी हमारी टीम इंजीनियरिंग में अपने फील्ड में जॉब नहीं बना पाती। तो उसके सामने एक बैंकिंग एंड फाइनेंस एक ऐसा सेक्टर है जो इमर्जिंग सेक्टर है, और बैंकिंग फाइनेंस ऐसा एक सेक्टर है जो जब तक ये ह्यूमन लाइफ रहेगा तब तक बैंक रहेगी। तो एक एसेंशियल सर्विसेज वाला ग्रुप है, एसेंशियल सर्विसेज वाला सेक्टर है। तो बैंक में इंजीनियर क्यों अच्छा काम करेंगे, क्योंकि मैं कल भी बताया था कि इंजीनियर आर वेरी स्ट्रॉन्ग इन एनालिटिकल स्किल। बैंक में कोई अकाउंटिंग का काम नहीं करना है, कोई प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट मैनेज नहीं करना है, कोई बैलेंस शीट नहीं बनानी आप लोगों को, वहां बैंक का डे टू डे वर्क करना है। तो डोमेन अगर बैंकिंग प्रोडक्ट का आपको नॉलेज है, आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा है, आप अच्छे तरीके से इम्प्रूव हो सकते हो। और एनालिटिकल तो आपको कोई ब्रेक ही नहीं कर सकता, क्योंकि आपका जो परसेप्शन है, देखने का जो नजर इंजीनियर का होता है, दूसरे ग्रेजुएट का नहीं हो सकता है, ठीक है ना। तो हम प्रॉब्लम सॉल्विंग टेक्निक, प्रोफेसर लोग या सर लोग हमें सिर्फ टिप्स देते हैं ना, बाकी तो रेफरेंस बुक तो हम ही भेजते हैं कि बेस्ट क्या है और क्या लिखना है ना। तो यही है इंजीनियर के लिए बेस्ट क्वालिटी, यही है हमारी। और आप अच्छे प्रूव हो गए, उसमें डाउट ही नहीं है इंजीनियरिंग के लिए, है ना। Yes, sir. Sir, and another very important question. I really appreciate that student who asked that question. That, sir, if we want to know any government employment scheme or any government news that there is a recruitment, so is there any common platform that we can get update or we can get notified there is a vacancy in government sector? तो गवर्नमेंट सेक्टर मॉर्निंग में जो सेशन हुआ था, आई थिंक बैंकिंग एकेडमी वाला अच्छे कर रहे हैं, दे प्रोवाइड ईच एंड एवरी इंफॉर्मेशन अबाउट द गवर्नमेंट जॉब अवेलेबिलिटी, है ना। फिर एक और भी मैंने वेबसाइट देखा था, rijadeja.com, आप उस वेबसाइट का भी एक सर मतलब विजिट कर सकते हो, rijadeja.com, उस पर वो डे टू डे अपडेट देता है गवर्नमेंट की हर एक पोस्ट उसी के ऊपर पहले होती थी, अभी का मैंने देखा नहीं है, लेकिन मैं भी उसको रिफर करके लोगों को इन्फॉर्मेशन देता था। गवर्नमेंट के पोर्टल है, फिर रोजगार समाचार एक आता है न्यूज़पेपर, एम्प्लॉयमेंट न्यूज आता है, तो बहुत सारे है। मार्केट देखो ओपन सोर्स है, जहाँ पे सोशल मीडिया में भी आ ही जाता है कि गवर्नमेंट की रिक्वायरमेंट आई, पर फिर तो अपनी आंखें है ना, अपनी नजर कहीं पे अपने को अपॉर्चुनिटी मिल रही है ना, वो अपनी नजर ऐसी होनी चाहिए कि वो अपॉर्चुनिटी मेरे लिए है, वो मैं पहचान पाऊँ। That our students are different for all day, sir, but daily you are giving such nice knowledge to our students regarding communication skill and everything. So now I would like to request Professor Nikun sir. Sir, kindly please take the session in your hand by giving a vote of thanks. Thank you, sir. Thank you, Lizard, sir, for such a wonderful session. To make our students regarding personality development and communication skill to grab opportunities in various sectors. I take privilege to convey word of thanks to speaker Hasmukh Dudat sir for sparing your valuable time from your busy schedule. I would also like to thank Vidya Bharati Trust, our principal Dr. Piyush Jain sir, department head Mr. K. Shah sir, training and placement officer Dr. Damayanti Barga madam for organizing this event. I would like to thank our training and placement team and all faculty members for their help and support for successful execution of this program. Thank you, dear students and other audience for joining this session. Thank you, sir. Now our session is closed now. Thank you very much, sir. Welcome. Thank you, all students. You all can left now. Thank you. Thank you.